देखिए यात्री कितना परेशान है और ये ट्रेन के अथी की वजह से। और यात्री कहाँ घर हुआ भैया आपका? घर कहाँ हुआ आपका? विक्रमशिला। कहाँ जा रहे थे आप? जमालपुर जा रहे थे। अभी इतना बड़ा हादसा हो गया, अगर कुछ हादसा हो जाता तो क्या होता आपको ये बताइए? घर जा पाते सही सलामत? नहीं। क्या नाम हुआ आपका? और जमालपुर जा रहे थे और कहाँ जा रहे थे आप? भागलपुर से डॉक्टर के यहाँ जा रहे थे। चलिए देखिए यहाँ बहुत बड़ा हादसा हो चुका था इस जगह